Hello and welcome to my channel. Today I am going to start the very first chapter of business studies, which is the nature and purpose of business. Now बिजनेस में देखो आपके इन्वॉल्व होते हैं टू एक्टिविटीज़. अब बिजनेस है तो बिजनेस में एक्टिविटीज़ होंगी ही, तो आपके टू एक्टिविटीज़ होती हैं. फर्स्ट एक्टिविटी होती है आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी एंड सेकेंड वन होती है आपकी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. तो बात करते हैं हम इकोनॉमिक एक्टिविटी से. इकोनॉमिक एक्टिविटी उस एक्टिविटी को हम कहते हैं जिस एक्टिविटी में हमें करते वक्त कुछ प्रॉफिट अर्न होता है. ठीक है, तो जो प्रॉफिट अर्न होता है जिस एक्टिविटी में, उस एक्टिविटी का नाम होता है हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटी. नेक्स्ट अगर हम मूव ऑन करते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में, तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब होता है जो नॉन इकोनॉमिक होता है. मीन्स जिस एक्टिविटी को करते वक्त हमें कोई अर्निंग नहीं होती, हम सिर्फ उस एक्टिविटी को सेल्फ सेटिस्फैक्शन के लिए करते हैं. अगर मैं एग्जांपल दूं आपको, तो मैं रोज़ सुबह उठ के 5 बजे मंदिर जाती हूँ. तो रोज़ सुबह उठ के मंदिर जाने के लिए मुझे कोई पैसा नहीं मिलता, ना मेरी कुछ उससे अर्निंग होती है. ये मैं इसलिए करती हूँ जस्ट बिकॉज ऑफ माई ओन सेटिस्फैक्शन. सो दिस इज़ कॉल्ड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. अब बात करते हैं हम बिज़नेस की. द मीनिंग ऑफ बिज़नेस से स्टार्ट करते हैं. देखो बिज़नेस क्या होता है, इज़ एन इकोनॉमिक एक्टिविटी. ठीक है, जहाँ पे प्रोडक्शन एंड सेल एंड एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज होता है. ठीक है, सो ये जो जितने भी गुड्स और सर्विसेज होते हैं ये किन के लिए प्रोड्यूस किया जाता है, द अल्टीमेट कंज्यूमर. ठीक है, तो ये हमारे लिए गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस की जाती है हमारे सेटिस्फैक्शन को देखते हुए. जो भी हमारी डिमांड होती है, जिससे भी हमारी डिमांड सेटिस्फाइड हो, वो सारी प्रोडक्शन चीज़ें बिजनेस करता है. ठीक है, सो ये हो गया मीनिंग ऑफ बिजनेस. अब नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ बिजनेस से. सो द वेरी फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है आपका बिजनेस का एन इकोनॉमिक एक्टिविटी. इकोनॉमिक एक्टिविटी वो जहाँ पे आपको करते वक्त जिस एक्टिविटी को आपको प्रॉफिट अर्न होता है. ठीक है, आपका नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. अब जाहिर सी बात है बिजनेस वर्ल्ड है तो यहाँ पे प्रोडक्शन एंड सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज होगा ही होगा. आपका नेक्स्ट पॉइंट है सेल और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, जहाँ पे गुड्स और सर्विसेज का आदान प्रदान होता है बिटवीन द बायर एंड द सेलर. ओके, नाउ नेक्स्ट है आपका डीलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस, जहाँ पे गुड्स और सर्विसेज का एक्सचेंज होता है बिटवीन सेलर टू बायर. बट कैसे होता है, वो रेगुलर बेसिस पे होता है. रेगुलर बेसिस का मतलब ये होता है कि जो एक्टिविटी आपकी रोज़ हो. जैसे मैंने एक बार अपना फ़ोन OLX पे डाला. OLX पे डालने से मुझे अपने फ़ोन की जो कॉस्ट है वो 5000 बढ़ के मिली, तो मुझे वो 5000 की अर्निंग हुई. सो वो 5000 की जो अर्निंग है वो मेरी डेली बेसिस की नहीं है, वो सिर्फ मैंने एक बार कमाया है, तो इसे मैं बिज़नेस नहीं बोलूँगी. ठीक है, सो बिज़नेस वो होता है जहाँ पे आपका रेगुलर इन्वॉल्वमेंट ऑफ एक्टिविटीज़ होती हैं. ठीक है, अब मैं नेक्स्ट बात करती हूँ तो प्रॉफिट अर्निंग की. प्रॉफिट अर्निंग जाहिर सी बात है, हम इतनी सारी एक्टिविटीज़ करते हैं, इतनी तब चीज़ें करते हैं, तो किस लिए करते हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ प्रॉफिट अर्निंग मोटिव से. ठीक है, अब आपका नेक्स्ट पॉइंट है रिटर्न. ठीक है, यहाँ पे देखो जो रिटर्न मिलता है, जो हमें रिवॉर्ड मिलता है, वो अनसर्टेन होता है बिजनेस में. कहने का मतलब ये होता है कि मैंने अपने फाइनेंशियल ईयर में प्रॉफिट जो है वो इतनी रखी, एक्सपेक्टेशन मेरी इतनी थी प्रॉफिट की, लेकिन मुझे हुआ क्या प्रॉफिट, मुझे इतना प्रॉफिट हुआ. तो ये मेरे अनसर्टेन था, ये मेरे लिए अचंभव चीज़ें था कि मैंने इस चीज़ों को समझा नहीं था कि हाँ मुझे इतना प्रॉफिट होगा, जबकि मैंने एक्सपेक्ट कितना किया था, इतना प्रॉफिट किया था, हुआ कितना, इतना. तो कभी कभी बिजनेस में क्या होता है, अनसर्टेनिटी ऑफ रिवॉर्ड हो जाता है. ठीक है, जितना हम सोचते हैं हमें उससे कम मिलता है. अब आपका नेक्स्ट पॉइंट है रिस्क. देखो बिजनेस है तो आपको रिस्क होगा ही होगा. तो रिस्क बहुत सारी चीज़ों से होता है, जैसे फ्लड, सुनामी, अर्थक्वेक. ठीक है, चोरी हो गई, आग लग गया आपके शॉप पे, तो ये सारी चीज़ें आपकी क्या है, लॉसेज हैं. अब अगर हम नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं तो हम 3 बिजनेस एक्टिविटीज़ में 3 चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट. ठीक है, मैं बिजनेस, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट का कंपैरिजन बताना स्टार्ट करती हूँ. तो पहला बेसिस है आपका कंपैरिजन का मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट. अब देखो जो मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट का कहने का मतलब ये होता है कि बिजनेस को इस्टेब्लिश करने के लिए हमें बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है. ठीक है, हाँ अगर हम बहुत लार्ज स्केल
अगर बिज़नेस करना चाहते हो तो उसमें थोड़ी बहुत फॉर्मेलिटीज़ होती हैं और बाकी किसी बिज़नेस में छोटे मोटे में तो वो भी नहीं होती। रही बात प्रोफेशन की, तो प्रोफेशन में आपकी होती हैं। प्रोफेशन में प्रोफेशनल बॉडी के थ्रू आपका इस्टेब्लिशमेंट होता है, एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जाती है। नेक्स्ट आपका आता है एम्प्लॉयमेंट में। तो एम्प्लॉयमेंट में आपको एक अपॉइंटमेंट लेटर मिलता है जिसका आपको हाँ या ना में जवाब देना होता है, वो होती है एस्टैब्लिशमेंट प्रोसेस। अब नेक्स्ट बेसिस पे हम मूव ऑन करते हैं, तो आपका नेक्स्ट है नेचर ऑफ वर्क। अब देखो वर्क कैसा होता है बिजनेस में, जैसे आपने पढ़ ही लिया कि बिजनेस में पहला वर्क क्या होता है, मेन वर्क ऑफ प्रोवाइडिंग गुड्स एंड सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस, ठीक है। प्रोफेशन में क्या होता है, प्रोफेशन में प्रोफेशनल एक्सपर्ट एडवाइस आपको मिलती है, ठीक है। आप सीए है तो आपको सीए जैसा एडवाइस देगा, डॉक्टर है तो आपको डॉक्टर वाली एडवाइस देगा, ठीक है। और आपका एम्प्लॉयमेंट की बात करूँ मैं, तो एम्प्लॉयमेंट में एज पर द कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर जो वर्क मिला है वो वर्क का आपको सर्विस रेंडर होगा। आपका नेक्स्ट बेसिस आता है क्वालिफिकेशन। अब बिजनेस में क्या क्वालिफिकेशन होती है, तो बिजनेस में कोई क्वालिफिकेशन ज़रूरी नहीं होती। ऐसा नहीं है कि आप बिज़नेस करोगे तो आपको सीए की डिग्री चाहिए या आपको ग्रेजुएशन चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता। सिंपल थोड़ी बहुत आपको प्रॉफिट लॉस जोड़ घटाना आना चाहिए। रही बात प्रोफेशन की, तो प्रोफेशन में क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड होता है एज पर योर प्रोफेशन। जैसे प्रोफेशन की बात हम करते हैं तो डॉक्टर, एडवोकेट, चार्टर्ड अकाउंटेंट, ठीक है ये। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं अपने एम्प्लॉयमेंट में, तो एम्प्लॉयमेंट में क्वालिफिकेशन जो है वो एज पर द जॉब रिक्वायरमेंट के बेसिस पे होता है, ठीक है। और नेक्स्ट बात करते हैं हम कैपिटल इन्वेस्टमेंट की। बिजनेस में क्या कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है, बिजनेस में कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है ऑन द साइज ऑफ बिजनेस की, बिजनेस कितना बड़ा है या कितना छोटा है उसके बेसिस पे कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है। रही बात प्रोफेशन की, तो प्रोफेशन में मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट होता है और एम्प्लॉयमेंट में कैपिटल रिक्वायरमेंट की कोई ज़रूरत नहीं होती। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आप अपने लिए नहीं दूसरे को सर्विस दे रहे हो, ठीक है। वहाँ पे आप दूसरे के लिए काम करते हो, इसलिए वहाँ पे कोई कैपिटल इन्वेस्टमेंट की बात नहीं आती। नेक्स्ट आता है आपका रिस्क। देखो जितना कैपिटल इन्वॉल्व होगा उतना अधिक आपको रिस्क होगा, ठीक है। बिजनेस में सबसे अधिक कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है, इसलिए उसमें रिस्क भी सबसे अधिक होता है। प्रोफेशन में बिजनेस से कम कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है, लिमिटेड कैपिटल होता है उसमें, इसलिए रिस्क भी क्या होता है, लिमिटेड होता है। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें एम्प्लॉयमेंट की, तो एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है, एम्प्लॉयमेंट में जब आप कैपिटल लगाए ही नहीं हो तो आपको रिस्क क्या होगा, कुछ नहीं, ठीक है। नेक्स्ट आपका आ जाता है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ इंटरेस्ट। देखो इंटरेस्ट के कहने का मतलब ये होता है कि बिजनेस, एक पर्टिकुलर इंसान आदमी बिजनेस कर रहा है, ठीक है। अब आगे चल के वो बूढ़ा हो गया तो वो अपना बिजनेस अपने बेटे को सौंप देता है, तो ये क्या हुआ कि उसने अपना इंटरेस्ट अपने बेटे को दे दिया। लेकिन अगर हम बात करें प्रोफेशन की, तो प्रोफेशन में इंटरेस्ट ट्रांसफ़र हो ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर एक आदमी डॉक्टर है तो वो ये नहीं कह सकता कि हाँ बेटा आओ तुम और डॉक्टर बन जाओ, ऐसा नहीं हो सकता। और एम्प्लॉयमेंट में भी नहीं होता है, तो ये केवल ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट किस में पॉसिबल है, बिजनेस में। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं बेसिस की, कोड ऑफ कंडक्ट। सो बिजनेस में कोई कोड ऑफ कंडक्ट ज़रूरी नहीं होता, प्रोफेशन में कोड ऑफ कंडक्ट होता है प्रोफेशनल बॉडी के थ्रू, एम्प्लॉयमेंट में एज पर द एम्प्लॉयर, अगर एम्प्लॉयर चाहे तो, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स के। अब बिजनेस है तो बिजनेस के कुछ उद्देश्य भी होंगे, दो उद्देश्य होते हैं इसके, इकोनॉमिक एंड सोशल ऑब्जेक्टिव्स। अब देखो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स क्या होता है, इकोनॉमिक का पहला ऑब्जेक्टिव होता है आपका अर्निंग प्रॉफिट, ठीक है। नेक्स्ट होता है आपका मार्केट स्टैंडिंग। मार्केट स्टैंडिंग का मतलब ये होता है कि बिजनेस का मार्केट में जितना हाई स्टैंडर्ड होगा, जितना रेपुटेशन होगा, उतना अधिक से अधिक कस्टमर उससे क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे। अब आपका नेक्स्ट पॉइंट है इनोवेशन। देखो अब जितना नए से नया प्रोडक्ट ट्राई करोगे, जितना ज़्यादा आप अपने प्रोडक्ट को इनोवेट करोगे, उतना अच्छा से अच्छा आपको कस्टमर्स आएंगे, ठीक है, उतना ज़्यादा कस्टमर्स अट्रैक्ट होंगे आपके बिजनेस के प्रति, ठीक है। आपका नेक्स्ट आता है इम्प्रूविंग प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करना, मतलब प्रोडक्टिविटी को और इंक्रीज करना, कम टाइम में अधिक प्रोडक्शन करना, ठीक है। तो ये बात आ गई आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। अब जो कि आपका इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स है। नेक्स्ट आपका आता है सोशल ऑब्जेक्टिव्स। सोशल मतलब जो समाज से जुड़ा हो, जैसे आप अनफेयर ट्रेड बिल्कुल ना करो, ठीक है, मिलावटी सामान बिल्कुल मत बेचो, क्वालिटी गुड्स बेचो और फेयर रेट पे बेचो, ऐसे रेट जो रीज़नेबल रेट हो, ठीक है, ज़्यादा भाव लगा के मत बेचो, ठीक है, रीज़नेबल रेट पे बेचो। और एम्प्लॉयमेंट अपनी सोसाइटी में ज़्यादा से ज़्यादा जनरेट करो, जो भी आपके यहाँ एम्प्लॉयमेंट है उनके वेलफेयर के बारे में सोचो, ठीक है, उनको टाइम टू टाइम सैलरी दो, उनको अच्छे इन्वायरमेंट दो, ठीक है। ये सारी चीज़ें सोशल ऑब्जेक्टिव्स में आ जाती हैं। अब आपका नेक्स्ट टॉपिक है प्रॉफिट,
ठीक है, रोल ऑफ प्रॉफिट कि प्रॉफिट का क्या रोल होता है। देखो, प्रॉफिट का एक बहुत बड़ा रोल होता है बिजनेस में। आपका पहला पॉइंट है फॉर लॉन्ग सर्वाइवल। आपको जितना प्रॉफिट होगा आप उतने मजबूती से मार्केट में खड़े रह सकते हो, ठीक है, आप लंबे टाइम तक चल सकते हो। नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है ग्रोथ एंड एक्सपेंशन। ग्रोथ, देखो अगर जैसे ही हमारे पास पैसा आता है हम सोचते हैं ना कि हम कुछ और कपड़े लें, ठीक है, अपने घर को और अच्छे से सजाएं और डेकोरेशन के सामान लाएं, तो हम क्या सोचते हैं, हम और अच्छा सोचते हैं जब हमारे पास पैसा आता है। तो वैसे ही बिजनेस में भी, बिजनेस में अगर प्रॉफिट हुआ तो बिजनेसमैन क्या सोचता है कि वो अपने ब्रांच को और एक्सपेंड करे, 2 से 3, 3 से 4 करे और ग्रोथ करे, ठीक है। आपका नेक्स्ट आता है इंक्रीजिंग इफिशियंसी। देखो, प्रॉफिट होता है ना तो ये मोटिवेशन होता है बिजनेस के लिए, ठीक है, लोग मोटिवेट होते हैं उस बिजनेस में, ठीक। तो जितने भी एम्प्लॉयर होते हैं और जो मैनेजर होते हैं वो और अच्छे से वर्क करते हैं और तेज़ी से वर्क करते हैं। इसलिए ये प्रॉफिट क्या इंक्रीज करता है, इफिशियंसी, मतलब काम करने के तरीके को, वर्क फोर्स को ज़्यादा इंक्रीज करता है प्रॉफिट। नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है बिल्डिंग प्रेस्टीज एंड रिकॉग्नाइजेशन। देखो, जिस भी कंपनी की प्रॉफिट अच्छी होती है, जिस भी बिजनेस का प्रॉफिट अच्छा होता है, उसका रेपुटेशन मार्केट में बहुत हाई होता है, ठीक है। सो thank you for watching my video and don't forget to like and subscribe my channel.